कान जाएगा बंदर के पास और खरगोश के पास जाएगा पंख, और यह वाला पूंछ जाएगा कबूतर के पास। अरे तुम क्या सब गलत कर दिया। देखो पंख जाएगा बंदर के पास और खरगोश के पास जाएगा पूंछ, और यह कबूतर के पास जाएगा कान। अरे तुम भी गलत कर दिया। देखो बंदर के पास जाएगा कान और खरगोश के पास जाएगा पूंछ, और यह कबूतर के पास जाएगा पंख। अरे तुम तीनों पागल हो क्या? सब जानवर को गलत मेल मिला दे रहे हो। दोस्तों, अगर आप लोग जानवर को प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके बताओ कौन सही है। बंदर के पास जाएगा पूंछ और खरगोश के पास जाएगा कान, और यह पंख जाएगा कबूतर के पास।